Hello friends and welcome to the Exams Made Simple, and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 14th of June 2019. So, 14 June 2019 ka news analysis dekhenge. Before we start, these are the questions for you today. The first question is, the Australia Group was established to control the spread of which of the following? Australia Group inme se kisko rokne ke liye banaya gaya tha? Options are A. Ballistic Missiles, B. Nuclear Weapons, C. Chemical and Biological Weapons, or D. Chemical, Nuclear and Biological Weapons. This is question number 1. Question number 2 is, the Bern Convention was pioneer convention in the field of. The Bern Convention inme se kis field ka pioneer convention tha? Options are A. Protection of Wildlife, B. Protection of Victims of War, C. Protection of Intellectual Property Rights, or D. Protection of Human Rights. Question number 3 is, who among the following is the writer of Kalp Sutra? Kalp Sutra ka writer inme se kaun hai? Options are A. Simuka, B. Panini, C. Bhadrabahu, ya D. aapka Patanjali. To inme se kisne Kalp Sutra likhi hai? So these are the 3 questions for you today. Please do try to answer these questions in the comment section below. Now in the comment and description you can also find the link to get our PDFs and join our UPSC mains test series. So mains ki test series aap join kar sakte hain, plus aap PDF bhi le sakte hain if you want the current affairs PDF. The links are there in the description and comment section, to wahan pe aap jaake unko le sakte hain. So now friends, we will be starting with the news analysis part, and questions ka answer main video ke end mein aapko de dunga. So you can see till the end of the video and you will find the answers to the questions asked. Jo upar maine question puche unke answers niche aapko end mein mil jayenge. Let's start with the question, news analysis part. First news is that Modi Xi meet in Bishkek. So, you all know that in Bishkek, there is SCO summit. SCO is Shanghai Corporation Organization Summit. Hai, na? And there is a meeting there. And there is a Xi Jinping se meeting with Prime Minister Narendra Modi. So, first, I will tell you Bishkek ke bare mein to kahan par hai? Bishkek jo hai, Kyrgyzstan. Mein hai. To, yaad rakhega, Bishkek is the capital of Kyrgyzstan. Jahan par ye meeting hogi, jahan par ye do leaders milenge Shanghai Corporation Organization ke summit. Mein. Yaad rakhega, Bishkek is in Kyrgyzstan. Uske baad dusra cheez aapko Shanghai Corporation Organization ke bare mein batata hu. Dekho, it's an Eurasian political, economical and military organization. It's an Eurasian matlab Eurasian matlab Europe plus Russia, Asia. Okay, Eurasia ka matlab hota hai Europe plus Asia. Asia aur Europe ka mixture hota hai, wo kehlata hai Eurasia. Now, ये Shanghai Corporation Organization जो है ये Eurasian Political, Economical and Military Organization है. इसका जो starting हुआ था 2001 में इसको Shanghai Corporation Organization बोला गया था. याद रखिएगा पहले जो था, पहले था Shanghai 5 था. Okay, Shanghai 5 was the name given earlier on. Shanghai 5 में आते थे 5 countries जिनके members थे China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia and Tajikistan. केवल ये 5 थे जो Shanghai 5 में आते हैं. लेकिन 2001 में जुड़ा आपका Uzbekistan. ओके, Uzbekistan जुड़ा आपका कब? 2001 में, तभी से इसको Shanghai Corporation Organization बोलने लगे. ओके, तो याद रखिएगा पहले Shanghai 5 था, then Uzbekistan was added in 2001 and then it was named at the Shanghai Corporation Organization. Now presently SCO has 8 members. तो ये आपको 6 members आपको ये मिल गए, plus India and Pakistan. India and Pakistan two members और जुड़ गए recently, and तब जाके कितने member हो गए? 8 member हो गए. Okay, ये भी आपको याद रखना है. Next thing is that there is an anti-terrorist structure under this SCO जिसको हम बोलते हैं RATS. Okay, अगर आपसे कोई पूछता है what is RATS, तो RATS is the regional anti-terrorist structure which is there under the SCO. तो RATS क्या है? SCO के अंदर का anti-terrorist structure है, याद रखिएगा. RATS का headquarter जो है वो ताशकंद में है, याद रखिएगा. The headquarter of RATS is in Tashkent. And अगर हम SCO की बात करें, SCO का नाम भले आपका Shanghai Corporation Organization है, लेकिन SCO का headquarter जो है वो आपका Beijing में है. The headquarter of SCO is in Beijing, not Shanghai. यहाँ पे कई लोग confused रहते हैं, UPSC आपको confused कर सकता है यहाँ पे कि SCO का headquarter जो है वो Shanghai में है बोलके. तो ऐसा बिल्कुल नहीं है. नाम भले आपका Shanghai Corporation Organization है, लेकिन वो आपका Beijing में headquarter है, ये याद रखेगा. Beijing में headquarter है. ओके, ये बहुत important है, याद रखेगा. RATS क्या है? Anti-terrorist structure under the SCO. अब मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी SCO कंट्रीज को याद रखने के लिए, तो वो थी ट्रक से पिक करके, पिक में यहां पे PIK बस रहेगा, ट्रक से पिक करके स्कूल गए.
अब ट्रक से पिक करके पर पिक करके स्कूल गए। स्कूल इज़ फॉर SEO, ताकि आपको याद रहे कि SEO के मेंबर्स की बात कर रहे हैं। T is for Tajikistan, R is for Russia, U is for Uzbekistan, C is for China, K is for Kazakhstan, P is for Pakistan, I is for India and K is for Kyrgyzstan। तो आपने देखा कितना आसान से ट्रक से पिक करके स्कूल गए, जिसमें स्कूल तो केवल आपको SEO याद रखने के लिए है, बाकी ट्रक से पिक मैंने आपको बता दिया। ओके, सो दिस इज द ट्रिक टू रिमेंबर द SEO कंट्रीज, यू विल नेवर फॉरगेट। ना यहाँ पे साइक्लोन वायु की बात चल रही है, गुजरात कोस्ट में आया है साइक्लोन वायु, तो उसके बारे में आपको कुछ फैक्ट्स बता देता हूँ। ट्रॉपिकल साइक्लोन्स क्या होते हैं, देखो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आर वायलेंट स्टॉर्म्स दैट ओरिजिनेट ओवर द ओशियंस एंड मूव ओवर टू कोस्टल एरियाज। ओके, ओरिजिनेट कहाँ होते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन्स, ओशियंस के ऊपर होते हैं, देन दे मूव टूवर्ड्स द लैंड एरिया, जहाँ पे उनका लैंडफॉल होता है। लैंडफॉल का मतलब ये होता है कि जब आपका साइक्लोन जो होता है वो लैंड से मीट करता है, तो बहुत ज़्यादा भारी बारिश होती है और वहाँ पे उसकी इंटेंसिटी डिक्रीज होने लगती है, एंड दिस इज नोन एज द लैंडफॉल। ओके, याद रखिएगा। ना बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन कॉज करते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं जो, एंड ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आर ऑल्सो डिफाइंड एज इंटेंस लो प्रेशर एरियाज। ओके, अब यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या होता है जब मान लो ये ओशियन है आपका, यहाँ पे आपका इवेपोरेशन होता है, क्योंकि साइक्लोन्स के फॉर्म होने की जो कंडीशन है वो 27 डिग्री सेंटीग्रेड्स के आसपास होती है। 27 डिग्री सेंटीग्रेड में यहाँ ओशन का वाटर इवेपोरेट होता है, इवेपोरेट जब होगा यहाँ पे हीट के कारण लो प्रेशर एरिया बनना शुरू हो जाएगा, क्या होता है इस तरह से एयर ऊपर उठती है। ओके, एंड बीच में जो रीज़न रहेगा, यहाँ बीच का जो रीज़न रहेगा, यहाँ पे इंटेंस लो प्रेशर ILP इंटेंस लो प्रेशर बनेगा, इस चीज़ को बोलते हैं हम आई ऑफ द साइक्लोन, यही आपका आई ऑफ द साइक्लोन बनता है जहाँ पे इंटेंस लो प्रेशर रहता है। ये जो यहाँ पे जो यहाँ जो एयर रहती है इसको बोलते हैं आई वॉल, बोलते हैं आई वॉल कहलाती है ये, याद रखिएगा आपको आई एंड आई वॉल ये दो पार्ट रहते हैं, इंपॉर्टेंट पार्ट हैं साइक्लोन्स के। इंटेंस लो प्रेशर एरिया जो होते हैं वहाँ बनते हैं ये, एंड ये 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ के बीच में होता है, 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ, जहाँ पे हाई टेम्परेचर हो। ओके, तो आप सबको मैंने बता दिया कि हाई टेम्परेचर एक कंडीशन है साइक्लोन्स फॉर्म होने की, इसलिए 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ के बीच में ट्रॉपिकल साइक्लोन्स बनते हैं। कुछ फेवरेबल कंडीशंस क्या क्या होते हैं, देखो टेम्परेचर शुड बी अबव 27 डिग्री सेंटीग्रेड, ये आपको लिखा दिख रहा है ना, टेम्परेचर शुड बी हायर देन द 27 डिग्री सेंटीग्रेड, देन देयर शुड बी अ प्रेजेंस ऑफ कोरियोलिस फोर्स। कोरियोलिस फोर्स मतलब कि रोटेशन का, जो अर्थ का रोटेशन है उसके कारण जो फोर्स डेवलप होता है जो कि आपकी एयर को ट्विस्ट कर देती है, मतलब इस तरह से एयर को मोड़ने की जो पावर रहती है ये कोरियोलिस के कारण ही आती है ना, तो ये होता है कोरियोलिस फोर्स, इसकी जरूरत रहती है। देन स्मॉल वेरिएशन इन द वर्टिकल विंड स्पीड, विंड स्पीड में वेरिएशन होना चाहिए, और अप्री एग्जिस्टिंग लो प्रेशर एरिया, जहाँ पे आई बनेगी वो मैंने बताया ना लो प्रेशर एरिया होना जरूरी है। देन अपर डाइवर्जेंस अबव द सी लेवल, अपर डाइवर्जेंस होना जरूरी है, मतलब इस तरह का डाइवर्जेंस होना जरूरी है। ओके, एयर का, एयर जहाँ पे डाइवर्ज हो रही है, कन्वर्ज ना हो रही है, कन्वर्ज होता मतलब एयर इस तरह से मिल रही हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर ये होगा तो साइक्लोन नहीं बन पाएगा, साइक्लोन हमेशा डाइवर्जिंग में बनता है इस तरीके से, एयर जब ऐसे मूव करती है। ओके, तो यार साइक्लोन्स के डिफरेंट नेम्स होते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ में, जैसे कि साइक्लोन्स तो इंडियन ओशन में होते हैं वहाँ कहलाते हैं, हरिकेन्स अटलांटिक ओशन में कहलाते हैं, टाइफून्स वेस्टर्न पैसिफिक साउथ चाइना वाले एरिया में टाइफून कहलाता है, ऑस्ट्रेलिया की साइड अगर होगा तो विली विली कहलाएगा। इंडियन ओशन में साइक्लोन, अटलांटिक में हरिकेन, अटलांटिक मतलब कि आपका अमेरिका वाला जो रीजन है, जब अमेरिका के इधर साइड आता है ना हरिकेन्स ही कहलाता है वो, एंड टाइफून्स आपका वेस्टर्न पैसिफिक एंड साउथ चाइना वाले एरिया में टाइफून कहलाता है, एंड विली विलीज इन ऑस्ट्रेलिया। ओके, तो दीज आर द डिफरेंट नेम्स ऑफ द ट्रॉपिकल साइक्लोन्स, आई होप यू गॉट क्लैरिटी ऑन दिस टॉपिक एज वेल। इंडिया विल हैव इट्स ओन स्पेस स्टेशन, अब इंडिया अपना खुद का एक स्पेस स्टेशन बनाएगा, ऐसा के शिवम का कहना है, शिवन का कहना है जो कि इस समय इसरो के हेड हैं, चेयरमैन हैं, एंड अभी सबसे पहले इंडिया अपना प्रोजेक्ट करेगा, इस साल होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट होने वाला है चंद्रयान का, चंद्रयान टू जिसको बोला जाता है, चंद्रयान टू होगा। उसके बाद 2022 में हमारे इसरो को करना है आपका गगनयान, तो गगनयान विल बी इन 2022 गगनयान, जो कि फर्स्ट मैंड प्रोजेक्ट होगा इंडिया का, गगनयान 2 जो होगा वो पहला मैंड प्रोजेक्ट होगा इंडिया का, एंड इट विल बी इन 2022, एंड इसके बाद किया जाएगा आपका इस इंटरनेशनल स्टेशन के तर्ज पे ही अपना इंडियन स्पेस स्टेशन बनाया जाएगा, एंड दैट विल बी 400 किलोमीटर, 400 किलोमीटर इन द स्पेस, इतने ऑर्बिट में रखा जाएगा 400 किलोमीटर उस पर, एंड 20 टन का इसका वेट रहेगा, 20 दिनों तक के लिए रहने की पूरी फैसिलिटी रहेगी किसी भी उसके लिए, एंड इट विल बी डूइंग द माइक्रो ग्रेविटी एक्सपेरिमेंट्स। कौन कौन से एक्सपेरिमेंट्स होंगे, माइक्रो ग्रेविटी एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए
आपका इंडियन स्पेस स्टेशन रखा जाएगा। एंड इसका जो याद रखेगा हाइट मैंने आपको बता दिया कि 400 किलोमीटर के आसपास रहेगा। एंड द टाइम फ्रेम विल बी आफ्टर 5 to 7 ईयर्स ऑफ गगनयान, मतलब 22 से ये चीज़ स्टार्ट होगी और लगभग 5 से 7 सालों का समय लगेगा उसमें। एंड देन इंडिया विल बी हैविंग इट्स ओन इंडियन स्पेस स्टेशन, इंडिया का खुद का अपना एक इंडियन स्पेस स्टेशन होगा। सो दैट इज़ द न्यूज़ कमिंग फ्रॉम द फ्रंट। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये तीन न्यूज़ आइटम्स थे फ्रंट पेज से। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट न्यूज़ आइटम, आगे की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स है। आप भी मेरे साथ मूव करते जाइए, आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। ओके सो लेट्स सी कि आगे क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं। सो यहाँ इस पेज में तो कोई न्यूज़ आइटम नहीं था, यहाँ है मूवमेंट टू स्टॉप वाटर प्राइवेटाइजेशन। नाउ दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम, अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको याद रखना है कि देर इज़ अ एक तरीके से मूवमेंट लॉन्च हो जिसका नाम है मार्चिंग ब्लू मूवमेंट। ओके मार्चिंग ब्लू, अब ना यूपीएससी आपसे कैसे पूछ सकता है कि पहला क्वेश्चन तो हो सकता है कि मार्चिंग ब्लू मूवमेंट है क्या। तो मार्चिंग ब्लू मूवमेंट बेसिकली हैज़ बीन स्टार्टेड इन राजस्थान टू स्टॉप द प्राइवेटाइजेशन ऑफ वाटर। वाटर का प्राइवेटाइजेशन रोकने के लिए ये मूवमेंट स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है मार्चिंग ब्लू मूवमेंट। ओके एंड दिस इज टू एड्रेस डिफरेंट रियल इशूज कन्फ्रंटिंग द वाटर सेक्टर एंड स्टॉप द वाटर प्राइवेटाइजेशन। क्या हो रहा है कि इनका कहना यह है कि असली इश्यूज़ को सॉल्व नहीं किया जा रहा है और दूसरे जो अननेसेसरी चीज़ें हैं उनको करा जा रहा है, जैसे कि वाटर प्राइवेटाइजेशन करने की बात की जा रही है, तो वो नहीं होना चाहिए। मार्चिंग ब्लू मूवमेंट है कि जो रियल इश्यूज़ हैं उनको आप सॉल्व करो और ये सब फोकट की बातें मत करो कि हम वाटर का प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं और ये कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें की स्टॉप करने के लिए मार्चिंग ब्लू मूवमेंट स्टार्ट हुआ है। याद रखिएगा मार्चिंग ब्लू मूवमेंट इज़ टू स्टॉप द प्राइवेटाइजेशन ऑफ वाटर। कहाँ पर लॉन्च हुआ, ये राजस्थान में लॉन्च हुआ है। एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि अभी MPPSC ने पूछा था, इसके पहले महाराष्ट्र PCS ने पूछा है, UPSC भी हो सकता है पूछ ले कि कौन कहलाता है वाटर मैन ऑफ इंडिया। राजेंद्र सिंह, एनवायरमेंटलिस्ट राजेंद्र सिंह इज नोन एज द वाटर मैन ऑफ इंडिया। दिस वाज आस्क्ड इन MPPSC, महाराष्ट्र PSC और दूसरे स्टेट में पूछा जा चुका है। याद रखेगा एनवायरमेंटलिस्ट राजेंद्र सिंह इज नोन एज द वाटर मैन ऑफ इंडिया, इनको कहा जाता है वाटर मैन ऑफ इंडिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको दिमाग में बिठा के रखिए, याद रखिए, क्वेश्चन कभी भी आ सकता है इसके ऊपर। ओके सो ये पूरा एड्स वाला पेज है। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट न्यूज़ आइटम, आगे की तरफ मूव करते हैं। सेंटर सीक्स रिस्पॉन्स ऑन डिफाइंस बाय फार्मर्स। अब मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताई थी, सिविल डिसोबीडियंस इन द मॉडर्न टाइम्स। अभी का सिविल डिसोबीडियंस, अगर आपसे UPSC पूछे कि रिसेंटली देर हैज़ बीन एन एक्ट ऑफ सिविल डिसोबीडियंस इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स, आपको याद रखना है कि सिविल डिसोबीडियंस अभी रिसेंटली महाराष्ट्र के अकोला में हुआ था, जब GM यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के मतलब उसके लिए कोई गाइडलाइन ना आने के कारण, सेंटर से कोई गाइडलाइन ना आने के कारण महाराष्ट्र स्टेट के जो फार्मर्स हैं उन्होंने हर्बिसाइड टॉलरेंट और बीटी कॉटन बीटी ब्रिंजल को वहां पे प्लांट किया, उसका सीड प्लांट करके सिविल डिसोबीडियंस स्टार्ट किया है। ओके सिविल डिसोबीडियंस, सविनय अवज्ञा। ओके सिविल डिसोबीडियंस, ओके सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट किया। कहाँ पे ये स्टार्ट किया, महाराष्ट्र में अकोला में फार्मर्स ने किया है, हर्बिसाइड टॉलरेंट और बीटी कॉटन बीटी ब्रिंजल जो इनकी वैरायटीज़ हैं जो कि अभी अप्रूव्ड वैरायटीज़ नहीं हैं उनको प्लांट किया गया है। सोइंग ऑफ अनऑथराइज्ड हर्बिसाइड टॉलरेंट बीटी कॉटन महाराष्ट्र इन महाराष्ट्र अकोली, यहाँ पे याद रखिएगा अकोला डिस्ट्रिक्ट में ये जगह है जहाँ पे ये फार्मर्स ने किया है इसको प्लांट, हर्बिसाइड टॉलरेंट बीटी कॉटन को प्लांट किया है एंड दैट इज़ नॉट गुड। वहाँ पे सिविल डिसोबीडियंस की तरह इसको स्टार्ट किया गया है। अब सेंटर ने बोला है कि कौन कौन था जिन्होंने ये किया है, उनके खिलाफ क्या एक्शन आपने लिया, तो अब गवर्नमेंट वांट टू पनिश दोज फार्मर्स एज वेल। लेट्स सी कि क्या होता है आगे, बट दिस वाज एन एक्ट, काफी इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा ना। यहाँ पे आपको एक बैट दिख रहा होगा, ऐसा होता है, देखो ये बैट यही चमगादड़ है जिसके कारण निपा वायरस होता है और निपा फैलता है। निपा के बारे में मैंने आपको कई चीज़ बताई थी, जैसे सबसे पहली बार ये कहाँ पाया गया, ये सबसे पहली बार पाया गया 1999 में इन अ विलेज नेम्ड एज सुंगाई निपा, एक गांव जिसका नाम था सुंगाई निपा, और सुंगाई निपा जो गांव है ये आपका मलेशिया में है। ओके मलेशिया सिंगापुर यहाँ पे आसपास ये गांव है सुंगाई निपा। ओके एंड वहाँ पे सबसे पहले 1999 में आपका ये पाया गया। सबसे इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, इसका होस्ट जो होता है निपा वायरस का होस्ट जो होता है वो होता है फ्रूट बैट। ओके तो फ्रूट बैट्स आर द नेचुरल होस्ट ऑफ दिस, फ्रूट बैट्स कहलाते हैं, दीज आर द नेचुरल होस्ट ऑफ दिस निपा वायरस। याद रखिएगा एक और फैक्ट बता देता हूँ कि दिस वायरस कैन नॉट स्प्रेड थ्रू एयर, कांट स्प्रेड थ्रू एयर,
कांट स्प्रेड थ्रू एयर, इसके लिए आपको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट की जरूरत है, इसके लिए आपको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट की जरूरत है, एयर से ये नहीं ट्रांसमिट होता है, ये भी याद रखेगा। एंड देर हैज़ बीन नो वैक्सीन फॉर दिस निपा, नॉट फॉर एनिमल, नॉट फॉर ह्यूमंस, कोई वैक्सीन अभी अवेलेबल नहीं है, तो ये भी आपको याद रखना है। फ्रूट बैट्स बता दिया मैंने आपको, टेरोपोडस जीनस के जो फ्रूट बैट्स होते हैं वो इसके नेचुरल होस्ट होते हैं, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होना चाहिए। पहले पिग फार्मर्स में हुआ था मलेशिया के सुंगाई निपा गाँव में, है ना, तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। 1999 में पहला केस मिला था, अभी केरला में काफ़ी ज़्यादा चल रहा है ये। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट न्यूज आइटम। सिक्स डेज ऑन, ऑपरेशन रिज्यूम्स एट आयरन ओर माइंस इन छत्तीसगढ़ बैलाडीला। तो अब छत्तीसगढ़ में एक बैलाडीला नाम का रीजन है जो कि आयरन माइंस के लिए फेमस है, आयरन ओर माइंस के लिए ये इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने आपको बता दिया। बैलाडीला रेंजर्स जो है दंतेवाड़ा डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे छत्तीसगढ़ में आता है दंतेवाड़ा में, एंड ये जो फेमस है बैलाडीला रीजन ये फेमस है फॉर द आयरन ओर माइंस। ये क्वेश्चन भी एक्चुअली MPPSC ने पूछा हुआ है, MPPSC ने क्वेश्चन पूछा और UPSC ने भी पूछा है मैथ्स द कॉलम में। ओके, मैथ्स द कॉलम में कैसे पूछा था उन्होंने, यहाँ पे रेंजेस दी थी, मतलब कि बैलाडीला रेंजेस दी थी, क्योंझार रीजन दी थी यहाँ पे आपका इस तरह से, और यहाँ पे आपको लिखा था मिनरल बॉक्साइट, इधर आपका लिखा था कोल, यहाँ लिखा था आयरन ओर, फिर आपको मैच करना था, तो बैलाडीला आपको मैच करना था आयरन ओर से, है ना। तो ये आपको याद रखना कि बैलाडीला रेंजेस जो है वो दंतेवाड़ा रीजन छत्तीसगढ़ में फेमस है किसके लिए, आयरन ओर माइंस के लिए फेमस है, और वहाँ पे अभी फिर से ऑपरेशन जो है माइनिंग के वो स्टार्ट हुए हैं। अब जो वहाँ पे ऑपरेशन चल रहा है माइनिंग के उसको कंडक्ट कर रहा है NCL कंडक्ट कर रहा है, और NCL जो है एक जॉइंट वेंचर है बिटवीन नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन यानी कि NMDC, नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, प्लस आपका छत्तीसगढ़ मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन प्लस नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, इन दोनों ने मिलकर बनाया क्या, NCL बनाया है ना। और यहीं पे ट्राइबल गॉडेस पिथोर रानी का गढ़ भी है, इसको बोला जाता है, जो ये बैलाडीला रेंजेस हैं इनको गॉडेस पिथोर रानी, याद रखिएगा ट्राइबल गॉडेस थी हैं पिथोर रानी, तो कल को अगर आपसे कोई पूछता है पिथोर रानी के बारे में तो आप उसको भी बता सकते हैं ट्राइबल गॉडेस पिथोर रानी। यहाँ पे माइनिंग का प्रोजेक्ट है बैलाडीला रेंजेस, आयरन ओर के लिए फेमस है छत्तीसगढ़ दंतेवाड़ा। दिस वॉज द न्यूज़, आई होप यू गॉट क्लैरिटी ऑन दिस, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वायु टू गिव गुजरात अमिस, इसका मतलब ये कि इसने डायरेक्शन चेंज कर ली है, साइक्लोन वायु जो है उसने अपनी डायरेक्शन थोड़ा चेंज कर ली है, तो हो सकता है कुछ रीजन्स को मिस कर दे, लेकिन आपको याद रखना है कि इसका जो नेमिंग है वायु साइक्लोन का वो इंडिया ने ही किया है, इंडिया हैज़ नेम्ड दिस साइक्लोन वायु, तो ये आपको याद रखना है। बाकी जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के फैक्ट थे मैंने आपको फ्रंट पेज में बता दिए हैं, वो भी याद रखेगा, दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आई होप यू गॉट क्लैरिटी ऑन दिस। आगे मूव करते हैं, यहाँ पे एडिटोरियल सेक्शन में आते हैं। द फर्स्ट एडिटोरियल जो लीड है वो है डेमोक्रेसी कैन डाई इन डे लाइट टू। अब ये जो है आपका ये बेसिकली GS2 के पार्ट से इंपॉर्टेंट रहेगा, GS2 में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पॉलिटिकल जो पूरा सिलेबस है वो GS2 का ही सिलेबस आपको पता होना चाहिए, एंड वहीं पे ये क्वेश्चन आ सकता है, GS2 के लिए इंपॉर्टेंट है, तो अगर आप नोट्स मेंटेन कर रहे हैं तो इसको GS2 में आप डाल सकते हैं। डेमोक्रेसी कैन डाई इन डे लाइट, यहाँ पे रोल ऑफ मीडिया वाला सेगमेंट जो है उसमें आप इसको लिख सकते हैं। अब देखो ये आर्टिकल क्यों है, बेसिकली ये आर्टिकल जो लिखा गया है वो है कि रोल ऑफ मीडिया प्लेड इन द राइज ऑफ राइट विंग पार्टी इन इंडिया। जो राइट विंग पार्टी का राइज इंडिया में हुआ है उसके लिए मीडिया का बहुत ज़्यादा रोल है, एंड उसी तरीके से ऑथर ने ये कहा है कि पहले जो मीडिया का रोल था वो था टू बी द आइज एंड ईयर्स ऑफ द पीपल, ओके, बट नाउ दे हैव चेंज दैट रूल, दे हैव अबेंडेंड दैट रोल ऑफ मीडिया बींग द आइज एंड ईयर्स, नाउ दे आर वॉट, दे आर बिकमिंग अनडिसगाइज अनथिंकिंग एंड अनक्वेश्चनिंग माउथपीस ऑफ द रूलिंग आइडियोलॉजी, ओके। तो मतलब कि पहले तो वो आइज एंड ईयर्स ऑफ द पीपल होते थे, लोगों के लिए चलते थे, लेकिन अब वो माउथपीस की तरह काम करते हैं ऑफ द रूलिंग आइडियोलॉजी। जो रूलिंग पार्टी है डिपेंड, जरूरी नहीं है कि सिर्फ जो करंट गवर्नमेंट है उसी के लिए, ऐसा हर गवर्नमेंट में होता आया है कि जो मीडिया रह चुका है वो अब क्या बन चुका है, केवल माउथपीस बन चुका है रूलिंग आइडियोलॉजी का। ऑथर ने वही चीज़ हाईलाइट की है यहाँ पे। नाउ ऑथर ने कुछ और चीज़ें बोली हैं यहाँ पे, लेकिन वो अपन डिस्कस नहीं करेंगे, जो क्रिटिसाइज़ किया है गवर्नमेंट को, प्रेजेंट गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ किया, तो वो अपने को पॉलिटिकल व्यूज इसमें नहीं लेने हैं, क्योंकि जो ब्यूरोक्रेट्स होता है वो पॉलिटिकली न्यूट्रल होना चाहिए। ब्यूरोक्रेट जैसे आप ब्यूरोक्रेट बनेंगे, आप UPSC निकालेंगे, IAS बनेंगे कल को, यू शुड बी पॉलिटिकली न्यूट्रल, आपको बिल्कुल वहाँ पे ऑब्जेक्टिव रहना है, आपको न्यूट्रल रहना है, बिल्कुल कोई बायस नहीं शो करना है किसी भी आइडियोलॉजी के प्रति, आपको याद रखना है। नाउ जो यहाँ पे
एक बहुत अच्छा कोट यहाँ पे आपको मिल सकता है, जो वॉशिंगटन पोस्ट है वो यूज करता है टर्म डेमोक्रेसी डाइज इन डार्कनेस. ओके, डेमोक्रेसी डाइज इन डार्कनेस ऐसा कहा जाता है बाय द वॉशिंगटन पोस्ट. यहाँ पे ऑथर ने कहा है कि डेमोक्रेसी कैन डाई इन डे लाइट टू, ब्रॉड डे लाइट टू. इसका मतलब है कि मतलब जब मीडिया, देखो डेमोक्रेसी डाइज इन डार्कनेस का मतलब क्या है कि जब मीडिया नहीं रहेगा तो लोगों को कुछ पता नहीं रहेगा, लोग अंधेरे में रहेंगे और तब डेमोक्रेसी का कोई मतलब नहीं रह जाएगा. बट वॉट एक्चुअली यहाँ पे डे लाइट का मतलब ये है कि मीडिया है, लोगों को पता है, पर क्या लोगों को सत्य पता है, क्या लोगों को ट्रूथ पता है? नहीं. इसलिए कहा जा रहा है कि डेमोक्रेसी कैन डाई इन द डे लाइट टू. ना यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि बहुत सारे जो कंट्रीज़ हैं, जैसे कि ट्रंप को ले लो, चाहे एर्डोगन को ले लो, बोल्सोनारो ब्राज़ील को ले लो, डुतेर्टो को ले लो पोर्चुगीज, नाउ ये सारों ने क्या किया है कि देर हैज़ बीन अ ट्रिक अगेंस्ट मीडिया, ट्रिक हैज़ बीन यूज्ड अगेंस्ट मीडिया एंड जो जिसने कि मीडिया के महत्व को घटाया है. अब वो मैं आपको बता देता हूँ. फर्स्ट थिंग इज दैट दे आर टर्निंग द पीपल, दे आर टर्निंग द पब्लिक अगेंस्ट द मीडिया बाय बिरेटिंग देम एज एनिमी ऑफ द पीपल. ओके, बहुत सारे मीडिया हाउसेस को लोगों का ही दुश्मन बोला जाता है. फॉर एग्जाम्पल इंडिया में अगर आप NDTV को देखे तो NDTV की इज्जत इस समय ज्यादा नहीं है लोगों के प्रति. लोगों के ऊपर क्या इमेज बनी हुई कि NDTV जो है वो एंटी नेशनलिस्ट न्यूज़पेपर है, एंटी नेशनलिस्ट मीडिया हाउस है. बिल्कुल सही बात है, लोगों के दिमाग में यही चीज चल रही है अभी. तो एक ये चीज है कि पीपल आर गेटिंग टर्न अगेंस्ट द मीडिया हाउसेस. दूसरा, डीलेजिटिमाइज द मीडिया बाय एस्क्राइबिंग मोटिव्स, कॉलिंग देम न्यूज ट्रेडर्स और प्रेस्टिट्यूट्स. तो ये जो टर्म्स यूज किए जा रहे हैं मीडिया हाउसेस के लिए, प्रेस्टिट्यूट्स यूज किया जाता है, न्यूज ट्रेडर्स बोला जाता है उनको, तो ऐसे टर्म्स का यूज करके उनकी वैल्यू को घटाना, उनको डीमोरलाइज करना, डीलेजिटिमाइज करना. जो फोर्थ पिलर है एक डेमोक्रेसी का, जो चौथा पिलर है, चौथा स्तंभ मीडिया था, उसको डीलेजिटिमाइज किया जा रहा है. तीसरा है चोक द मीडिया बाय लिमिटिंग एक्सेस, डिस्टॉर्टिंग द डिस्कोर्स विद फेक न्यूज, ऑल्ट राइट मीडिया. फेक न्यूज ने काफी जगह ले ली है, चाहे आप व्हाट्सएप देख लो, जो सोशल मीडिया दूसरे प्लेटफॉर्म्स है वहां पे मीडिया को दबाने के लिए इतनी ज्यादा फेक न्यूज चलती जा रही है कि मीडिया को कोप अप ही नहीं कर पा रही है. देन इंटिमिडेट द मीडिया विद ड्रेकोनियन लॉज बाय ट्रोलिंग, डॉक्सिंग, थ्रेटनिंग जर्नलिस्ट. चाहे आप NDTV, अगेन NDTV का एग्जांपल देख लो, उनके ऊपर बैन लगाया गया एक दिन का, पूरा 24 घंटे बंद रहा, ये सारी चीजें की गई. तो एक तरीके से ये सारे ड्रेकोनियन लॉज है जो कि मीडिया को दबाने के लिए होते हैं. देन बायपास द कन्वेंशनल मीडिया यूजिंग वन वे रेडियो एड्रेसेस. अब ये किसके लिए बोला जा रहा है, आप सबको पता है कि वन रेडियो एक्सेस जो होती है, जो रेडियो से बात की जाती है, दैट इज अ वन वे मीडियम. वन वे मतलब कि वहां पे फीडबैक नहीं मिल सकता है प्राइम मिनिस्टर को, वहां पे किसी को फीडबैक नहीं मिल सकता. तो रेडियो का यूज किया जाता है ऐसी जगहों पे, एंड दिस इज अ वन वे मेथड जो कि एक तरीके से बायपास कर रहे हो आप कन्वेंशनल मीडिया को. यू नॉट गिविंग एनी इंटरव्यू, आपने कोई इंटरव्यू नहीं दिया, लेकिन आपने क्या किया, इसको बायपास करके आपने ऐसा मीडियम चुना जो कि वन वे है, विच इज नॉट इवन टू वे, जहां पे लोग आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछ सकते. ओके, ओनली यू आर डिक्टेटिंग समथिंग, योर टर्म्स. ओके, सो दैट इज द थिंग. यहाँ पर डेमोक्रेसी के लिए बोला गया है कि यहाँ पे मीडिया को अपना रोल समझना चाहिए एंड उसको वही काम फिर से अपनाना चाहिए जो उसका पहले था, आइज एंड ईयर्स ऑफ द पीपल. फेंट ग्लिमर, दिस आर्टिकल इज ऑन द रिवाइवल इन इंडस्ट्रियल एक्टिविटी. तो ऑथर का ये कहना है कि अभी बीच में अगर आप देखो तो जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी थी, जो मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ आउटपुट था, वो बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो गया था, बहुत ज़्यादा स्लम पाया था उसमें, और वो जो है अब थोड़ा राइज की तरफ है, वो धीरे धीरे बढ़ने की ओर है. और अभी लेटेस्ट जो एस्टिमेट्स हैं वो बताते हैं कि जो इंडस्ट्रियल आउटपुट है, दैट हैज़ रोज बाय 3.4% इन अप्रैल. अप्रैल में 3.4% द आउटपुट रोज. ओके, 3.4% पे रोज किया है. एंड कैपिटल गुड्स, अ सेक्टर दैट सर्व्स क्लोजली ट्रैक्ड प्रॉक्सी फॉर बिजनेस स्पेंडिंग इंटेंशंस, हैज़ पोस्टेड अ 2.5% एक्सपेंशन. तो कैपिटल गुड्स में, जो कि इंपॉर्टेंट है, जो कि किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कैपिटल गुड्स ही हैं जो कि एक तरह से इन्वेस्टमेंट का काम करते हैं ना, तो उनमें 2.5% का एक्सपेंशन हुआ है. पहले लगातार 3 महीनों तक कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, अब जाके वहाँ पे एक्सपेंशन है. तो ये फेंट ग्लिमर बोला जा रहा है, ये आपके इकोनॉमी पॉइंट ऑफ, मतलब GS3 से इंपॉर्टेंट है, काफ़ी GS3 के एस्पेक्ट से इंपॉर्टेंट है, इसका यूज़ आप कर सकते हैं कुछ फैक्ट्स में. दैट इज़ द न्यूज़ एंड सल्यूशन सजेशन. एक और ऑथर ने यह दिया कि फिस्कली प्रूडेंट बजट आना चाहिए. जो बजट होना चाहिए दैट शुड बी फिस्कली प्रूडेंट, मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा जुडिशियस होना पड़ेगा आपको अपने स्पेंडिंग्स में, कि कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, कहाँ नहीं करना चाहिए. एंड आपको नेसेंट इंडस्ट्रियल एक्टिविटी को थोड़ा सपोर्ट करना चाहिए, जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी उसको आपको सपोर्ट करना चाहिए, ऐसा ऑथर का सजेशन है.
City on Edge. Now this article is again on the protest in Hong Kong against the extradition bill. अब Hong Kong में एक extradition bill आया, ये भी आपका GS2 international events के ऊपर important रहेगा. GS2 में एक topic है international events, उसमें ये आएगा आपका City on Edge वाला जो article है GS2 में. Okay? तो ये Hong Kong में बात चली, because Hong Kong में एक extradition bill आया है. उस extradition bill के according ये है कि कोई व्यक्ति है, अगर उसको कोई दूसरी country मंगा रही है, बुला रही है for a criminal charge, then Hong Kong will send that person to that country even if they have no formal extradition accord with that. Okay? And इसके अंदर उन्होंने mainland China को भी include किया. Okay? So this is the news which is important कि Hong Kong में एक extradition bill आया है. The bill will allow the local government to extradite a person, a suspect, to a place with which the city has no formal extradition accord. किसी भी जगह पे अगर उसका extradition accord नहीं भी है, तो भी वो extradition उस आदमी का कर देंगे. Extradition क्या होता है basically, कि suppose मैंने कोई crime किया यहाँ पे, मैंने India में कोई crime किया और मैं यहाँ से भाग के Hong Kong चला गया, तो अब मुझे Hong Kong वाले India को ऐसे नहीं देंगे. Hong Kong वाले India को तभी देते जब उनके साथ extradition accord होता है. But अब जो नया law आया है Hong Kong में, उसके according ये है कि suppose मैं भाग के Hong Kong चला भी जाता हूँ ताकि मैं यहाँ के criminal charges को मतलब face ना करूँ, criminal उसको ना face करूँ, तो अब क्या होगा, दूसरी जो country है Hong Kong जो है मतलब, वो मुझे यहाँ भेज देगी, चाहे accord हो extradition का या ना accord हो. तो ये जो नया law है वो है, और ये जो है mainland China में के लिए भी applied है, मतलब कि mainland China में भी अगर किसी को भेजना है तो वो भेज देंगे. अब इसका opposition बहुत लोग कर रहे हैं, क्यों, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि इसके थ्रू चाइना क्या करेगा, चाइना अपने whims and fancies के अकॉर्डिंग लोगों को, सस्पेक्ट्स को अपने पास बुला लेगा, एंड Hong Kong अब रोकेगा भी नहीं. तो बेसिकली इसी बेसिस पे इसका अपोज किया जा रहा है, द प्रोटेस्टर्स आर अपोजिंग द बिल, क्योंकि एक तरीके से चाइना का ही कहा जा रहा है कि चाइना के इन्फ्लुएंस के कारण ऐसा किया जा रहा है, एंड चाइना जिसको चाहेगा उसको सस्पेक्ट बना के अपने पास बुला लेगा. नाउ सजेशंस क्या है ऑथर द्वारा, ऑथर के सजेशन ये हैं कि दैट बीजिंग शुड कम आउट टू द पीपल, बीजिंग को लोगों के सामने आना चाहिए, मतलब चाइना को अपनी तरफ आना चाहिए, एंड लोगों का जो डर है उसको दूर करना चाहिए, कि ऐसा बिल्कुल आर्बिट्री नहीं होगा, है ना, ऐसा नहीं होगा कि आर्बिट्री चीज हो, एंड हांगकांग के लोगों को आके समझाना चाहिए कि देखो आप लोग डरो मत, एंड उनके जो फियर्स है उनको दूर करना चाहिए. हांगकांग के बारे में बता दो, हांगकांग वॉज हैंडेड ओवर टू चाइना in 1997 by British. याद रखेगा Hong Kong British द्वारा China को दिया गया था in 1997, and it is a semi-autonomous region of China. It's a semi-autonomous region of China where basic law would be in force for 50 years. 50 सालों तक basic law रहेगा. याद रखेगा ये China को दिया गया था 1997 में by the British Hong Kong. याद रखेगा. Liberals need to think again. Now हुआ क्या है basically, Sri Lanka में wheel को ban किया जा रहा है. नाउ तो जो पर्दा है, व्हील है, उसको बैन किया जा रहा है इन द श्रीलंका, बुरका जो है उसको बैन किया जा रहा है. नाउ ऑथर ने यहाँ पे बेसिकली एक आइडिया ये दिया है कि दिस मूव शुड नॉट बी अपोज्ड बाय लिबरल्स. लिबरल्स जो है उनको ये मूव अपोज नहीं करना चाहिए. नाउ होता क्या है, देखो मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे. ऑथर सेज दैट लिबरल्स आर अपोजिंग द मूव ऑन द ग्राउंड्स ऑफ फ्री विल. देखो लोगों का क्या कहना है, लिबरल्स का क्या कहना है, बेसिकली लिबरल्स की आपको फिलॉसफी बता देता हूँ. लिबरल्स का कहना है कि फ्री विल होती है, मतलब कि आप अपनी मर्जी के स्वयं मालिक हैं, अगर आप बुरका पहनना चाहते तो आप पहनो, अगर आप नहीं पहनना चाहते तो आप मत पहनो. लेकिन अब मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आप बताऊंगा, आपको बहुत सरल भाषा में एक चीज़ बताऊंगा कि लिबरल्स के अकॉर्डिंग क्या है, बुरका पहनना तो फ्री विल में आता है. देखो बुरका पहनना फ्री विल में आता है, लेकिन वहीं पे अगर पर्दा हो, अगर पर्दा हो, जैसे हिंदू सोसाइटी में पर्दा सिस्टम आता है, तो अगर पर्दा हो तो वो मतलब एक तरीके से ड्रेकोनियन है, उसको एंड करना चाहिए. तो लिबरल्स का ये डबल स्टैंडर्ड देखो, कि बुर्का को वो बोलते हैं बुर्का पहनना इज फ्री विल, बट अगर पर्दा सिस्टम की बात करें हिंदू सोसाइटी में, तो उसको कहा जाता है कि दिस इज नॉट फ्री विल एंड दिस इज मतलब इम्पोज, दिस इज ड्रेकोनियन, एंड इस पर बैन लगाना चाहिए. तो दिस इज द डबल स्टैंडर्ड दैट समटाइम्स लिबरल्स डू, एंड जो ये लिबरल्स का स्टैंड है इसको बोला जाता है, इसको मैं बोलता हूँ अपनी लैंग्वेज में फिबरल, इसको बोला जाता है फिबरल्स, कहा जाता है फिबरल्स, मतलब कि फेक लिबरल्स. ओके, फेक लिबरल्स मतलब कि जिनका डबल स्टैंडर्ड दो चीज़ों में रहे. तो वहीं पे ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी आपको बताना, ये आपको याद रखना है. इसी तरीके से हिंदू सोसाइटी की कुछ और चीज़ बताता हूँ, कि जैसे देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं आपको वो चीज़ बताने वाला हूँ कि ऑर्थोडॉक्सी शुड नॉट बी सपोर्टेड इन द नेम ऑफ फ्री विल.
सिंपल सी बात आपको याद रखनी है कि ऑर्थोडॉक्स कोई चीज़ है, जैसे कि इंडिया में ऑर्थोडॉक्स चीज़ थी सपोज बुरका ये पर्दा सिस्टम, तो उसको बिल्कुल अपोज किया गया, अपोज करना चाहिए कि ठीक है आपका फ्री विल है कि नहीं है उसको, मतलब ऑर्थोडॉक्स है तो उसको बंद करना चाहिए। दूसरा सती सिस्टम था, सती सिस्टम बिल्कुल ऑर्थोडॉक्स सिस्टम था, उसको बंद करना चाहिए था। तो वहाँ पर फ्री विल का आर्ग्यूमेंट आप नहीं दे सकते ना, वहाँ पर आप ये नहीं बोल सकते कि फ्री विल है, अगर कोई सती होना चाहता है तो उसको हो जाने दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो लिबरल का स्टैंड हर जगह डबल स्टैंडर्ड है। तो वही चीज़ मैं बोल रहा हूँ कि अगर सती सिस्टम गलत है तो उसको बंद करना चाहिए, वहाँ पर आप फ्री विल का आर्ग्यूमेंट नहीं दे सकते। ऑर्थोडॉक्सी शुड नॉट बी प्रमोटेड इन द नेम ऑफ फ्री विल। वही चीज लिबरल्स को समझनी चाहिए कि चाहे ऑर्थोडॉक्सी किसी भी रीजन में हो, किसी भी समुदाय में हो, किसी भी धर्म में हो, आपको उसका अपोज करना चाहिए। बुर्का सिस्टम अगर आपको लगता है कि इट इज समथिंग विच इज़ ऑर्थोडॉक्स एंड विच शुड नॉट बी प्रमोटेड अहेड, तो उसको आपको एंड करना चाहिए। इसी तरीके जिस तरीके से आपने पर्दा का अपोज किया था, आपको बुरका का भी अपोज करना चाहिए। देर शुड नॉट बी एनी डबल स्टैंडर्ड ऑन दिस। वही चीज़ इस आर्टिकल में बोली गई है, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, आई होप यू गॉट क्लैरिटी ऑन दिस। तो वही चीज़ ऑथर ने कही कि फ्री विल शुड नॉट डिफेंड द प्रैक्टिसेस विच आर ऑर्थोडॉक्स। ऑर्थोडॉक्स प्रैक्टिसेस को फ्री विल के नाम पे आप स्टॉप रोक मतलब स्टार्ट नहीं कर सकते। तो इस यही चीज़ है कि जो व्हील पे बैन लगाया गया श्रीलंका में वो जायज़ है, और उसका अपोज लिबरल्स को नहीं करना चाहिए। जैसे कि उन्होंने पर्दा का अपोज किया, मतलब पर्दा सिस्टम को उन्होंने एंड करने के लिए कहा था, उसी तरीके से उनको ये व्हील सिस्टम यानी कि बुरका सिस्टम को भी एंड करने के लिए उनको करना चाहिए, उसको रोकना नहीं चाहिए। दिस इज़ वॉट ऑथर्स सेंट्रल आर्ग्यूमेंट इज, एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्गुमेंट भी है, सही आर्गुमेंट भी है कि ऑर्थोडॉक्सी शुड नॉट बी प्रमोटेड इन द नेम ऑफ फ्री विल। फ्री विल के नाम पे आप ऑर्थोडॉक्सी को प्रमोट नहीं कर सकते। डू एग्जाम्स थ्रॉटल इंडिया एजुकेशन सिस्टम, क्या एग्जाम्स इंडिया के एजुकेशन सिस्टम को थ्रॉटल करते हैं? इसके ऊपर ये आर्टिकल है, अपन देख लेते हैं। एग्जाम सिस्टम के अगेंस्ट देखो जो जो आर्गुमेंट दिए हैं, मैं वो आपको बता देता हूं। पहला ये है कि एग्जाम्स एक्ट एज अ कस्टोडियन विच डजंट परमिट अ वास्ट नंबर ऑफ चिल्ड्रन टू गो फॉरवर्ड। सबसे पहली चीज तो एग्जाम्स के कारण बहुत लोग फेल हो जाते हैं। सबसे पहला जो आर्गुमेंट दिया गया ऑर्थर ने, एग्जाम के कारण बहुत लोग हो जाते हैं फेल, जिस कारण वो आगे नहीं बढ़ पाते और ड्रॉप आउट होना पड़ता है, एग्जाम स्कूल एजुकेशन छोड़नी पड़ती है, ये सारी चीज़ें। और देखो मैं अमेरिका में आपको एक सिस्टम बताता हूँ, अमेरिका में कुछ जगहों पे क्या सिस्टम रहता है। जैसे सपोज आपने 4 साल की डिग्री करने की शुरुआत की, अब आपने 1 साल किया, 2 साल किया, तीसरे साल आप ड्रॉप आउट हो गए, तो वहाँ पे आपको NFT नहीं बोलते। इंडिया में देखो नॉट फिट फॉर टेक्निकल बोल दिया जाता है, NFT बोलते हैं, नॉट फिट फॉर टेक्निकल, मतलब आप हैंग नहीं। अमेरिका में क्या करते हैं, 2 साल आपने किया ना, तो आपको 2 साल का सर्टिफिकेट बना के दे देंगे। दे विल गिव यू अ 2 ईयर सर्टिफिकेट, दे विल नॉट गिव यू कंप्लीट 4 ईयर सर्टिफिकेट, बट दे विल गिव यू अ 2 ईयर सर्टिफिकेट। तो मतलब कि आपने 2 ईयर तक सीखा है, उसके बेसिस में भी आपको नौकरी मिल जाती है। तो वही चीज़ है कि इंडिया में क्या है कि इंडिया में एग्जाम से कैसी चीज़, जब तक कि आप फाइनल नहीं क्रॉस कर लेते आपको ना वो डिग्री मिलेगी ना आपको कुछ मिलेगा, एंड मेनी चिल्ड्रन डू नॉट गो फॉरवर्ड बिकॉज ऑफ दिस। सेकंड थिंग इज दैट इट हैज़ वेरी लिटिल साइंटिफिक बेसिस, बहुत कम साइंटिफिक बेसिस है। केवल इंडिया में जो असेसमेंट होता है वो मगिंग आपका होता है कि आप कितना रट्टा मार रहे हो, आप कितना याद कर लेते हो चीज़ों को। तो उसी के ऊपर पूरा हमारा इंडिया का जो सिस्टम एजुकेशन का वो ऐसे ही चल रहा है ना। इंडिया में कोई इंपॉर्टेंट वो नहीं होता चीज़ें, इंपॉर्टेंट में असेसमेंट इसी तरीके से होता है कि आप कितना रट्टा मारा है, आपने इतना मंगू हो, है ना। अवर सिस्टम राइट फ्रॉम द बिगिनिंग हैज बिकम इंटेंसली कॉम्पिटिटिव एंड स्ट्रेसफुल। हमारा सिस्टम जो है एजुकेशन का, एग्जामिनेशन का, वो फर्स्ट क्लास से ही कॉम्पिटिटिव हो जाता है। अगर आपने अपने घर में ही देखा होगा कि जो नर्सरी और फर्स्ट क्लास तक के बच्चे, उनसे भी रैंक पूछी जाती है, मतलब यार उनसे उनका ओरल एग्जाम होता है यार, पोयम उनसे राइम बुलवाई जाती है, उसमें भी घर वाले बोलते हैं। इनफैक्ट मैंने अपने घर में ही देखा है, तो मैं आपको अपने घर का एग्जाम्पल बता दूँ। मतलब जो 3-3 साल 4-4 साल तक के बच्चे, उनसे भी घर में आने के बाद लोग ये पूछते हैं कि अच्छा तुम्हारी रैंक कौन सी लगी, फर्स्ट रैंक इसकी क्यों आ गई, तुम्हारी क्यों नहीं आई। तो मतलब ये ओरल एग्जाम देने वाले बच्चों के साथ ही हो रहा है, मतलब इतना ज़्यादा स्ट्रेसफुल है कि बच्चे को पहले दिन से पता है कि उसको फर्स्ट रैंक ही लानी है एग्जाम में, चाहे बाय हुक बाय क्रुक कैसे भी करके उसको हाई मार्क्स लाने हैं। तो दिस इज़ द एग्जाम सिस्टम जो कि लर्निंग को थ्रॉटल करता है, लर्निंग को स्टॉप करता है, फ्री लर्निंग नहीं हो पाती है। ये आर्टिकल था, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल था, अच्छा आर्टिकल था, आई होप यू गॉट सम पॉइंट्स रिगार्डिंग दैट, समझ में आया होगा आपको। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट न्यूज आइटम, आगे की तरफ मूव करते हैं। यूनाइटेड स्टेट्स ओपन टू टॉक ऑन GSP विद इंडिया, सेज पोम्पियो। अब यहाँ पे बेसिकली मैं आपको बताते हैं कि US के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं जिसका नाम है माइकल पोम्पियो, ओके, एंड उन्होंने बोला है कि इंडिया से वो मतलब इंडिया से वो GSP के रिगार्डिंग डिस्कशन शुरू करेंगे। GSP यानी कि जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस। आप सबको पता है GSP क्या है, बेसिकली GSP जो है जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस, ये 1974 के US ट्रेड लॉ के थ्रू है, US ट्रेड एक्ट के थ्रू है, 1974 का US ट्रेड एक्ट था, एंड उसके थ्रू आपका GSP जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस स्टार्ट हुआ था।
नाउ इसके थ्रू क्या होता है, ड्यूटी फ्री प्रोडक्ट्स जाते हैं, ड्यूटी फ्री प्रोडक्ट्स जाते हैं जहाँ से, जिसके कारण कि डेवलपिंग कंट्रीज को, जैसे कि इंडिया डेवलपिंग कंट्री थी, उसको मदद मिलती है ड्यूटी फ्री होने के कारण। काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है डेवलपिंग कंट्रीज लाइक इंडिया को। इंडिया इज द बिगेस्ट बेनिफिशियरी, इंडिया को बेनिफिट मिल रहा है 1976 से, एंड इंडिया इज द बिगेस्ट बेनिफिशियरी ऑफ दिस GSP प्रोजेक्ट। ओके, बट रिसेंटली GSP को बंद कर दिया गया फॉर इंडिया, एंड USA ने बहुत सारी चीज़ें बोली कि हम खुश नहीं हैं, जो ट्रेड इम्बैलेंस चल रहा है इंडिया और USA के बीच में, तो हम उससे खुश नहीं, इसलिए GSP उन्होंने बंद कर दिया। ओके, एक और इशू है जो कि इंडिया और USA के बीच में चल रहा है, वो है डाटा लोकलाइजेशन का इशू चल रहा है। इंडिया ने जो न्यू डाटा प्रोटेक्शन पॉलिसी आई, जो डाटा प्रोटेक्शन पॉलिसी या डाटा प्रोटेक्शन बिल आया, उसमें बोला है कि डाटा लोकलाइजेशन होना चाहिए। डाटा लोकलाइजेशन का मतलब क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ कि जो डेटा बेस है उसकी एक कॉपी आपको लोकल बेस में बनानी पड़ेगी, मतलब लोकल इंडिया में भी आपको एक डेटा बेस बनाना पड़ेगा। जैसे फेसबुक है, फेसबुक का एक डेटा बेस तो वहाँ पे USA में सर्वर में होगा, बट उनको एक डेटा बेस इंडिया में भी बनाना चाहिए, ऐसा डेटा लोकलाइजेशन का नियम है। जिसके कारण कि बहुत ज़्यादा कॉस्ट बढ़ जाएगी, कॉस्ट बढ़ेगी तो एक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में थोड़ा वो होगा कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं है, ये सारे बेसिस हैं। तो इस कारण से भी अमेरिका खुश नहीं है डाटा लोकलाइजेशन से भी, और यही रीज़न है कि काफ़ी इशूज़ चल रहे हैं। तो ये सारे इशूज़ जो हैं वो डिस्कस किए जाएंगे अभी जो मीटिंग होने वाली है, ये सारी चीज़ें याद रखिएगा आपको, है ना। नाउ इंडिया हैज़ वोटेड इन फेवर ऑफ इसराइल, एंड दिस इज द फर्स्ट टाइम दे आर वोटिंग इन फेवर ऑफ इसराइल। अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंडिया वोटेड इन फेवर ऑफ इसराइल इन इकोसॉक। इकोसॉक यानी कि इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, जो यूनाइटेड नेशंस इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है, वहाँ पे एक्चुअली एक वोटिंग चल रही थी। अब वो वोटिंग क्यों चल रही थी, कि देर इज अ नॉन गवर्नमेंटल NGO, देर इज अ NGO, एक NGO जिसका नाम है शाहिद। ओके, शाहिद एक NGO है, शाहिद या शाहिद जो भी आपको बोलना है, शाहिद एक NGO है जो कि पैलेस्टीनियन ग्रुप में है, पैलेस्टीनियन NGO है, एंड इसको ऑब्जर्वर स्टेटस देने के लिए, इकोसॉक में ऑब्जर्वर स्टेटस देने के लिए वोटिंग हो रही थी। इंडिया ने इसके अगेंस्ट वोट किया, मतलब इंडिया ने बोला कि नहीं, इसको ऑब्जर्वर स्टेटस नहीं देना चाहिए। यही इसराइल भी चाहता था। इसराइल क्यों ऐसा चाहता था, बिकॉज ये जो ग्रुप NGO है शाहिद नाम का, इसने अपने रिलेशंस हमास के साथ डिस्क्लोज नहीं किए। हमास को टेररिस्ट ग्रुप माना जाता है, इसको टेररिस्ट ग्रुप माना जाता है, कई यूरोपियन नेशंस इसको टेररिस्ट ग्रुप मानते हैं हमास को, एंड शाहिद ने अपने कोई भी रिलेशन डिस्क्लोज नहीं किया हमास के साथ, इसलिए इसको एक जो ऑब्जर्वर स्टेटस देने की बात चल रही थी वो नहीं हुआ, वो रेजोल्यूशन फेल किया कर दिया गया, दैट वाज वोटेड अगेंस्ट। एंड शाहिद नाम याद रखिएगा, NGO पैलेस्टीनियन NGO है, पैलेस्टीनियन नॉन गवर्नमेंटल NGO है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इकोसॉक में वोटिंग हो रही थी, इंडिया ने इसके अगेंस्ट वोट किया, एंड दिस इज द फर्स्ट टाइम इंडिया हैज़ वोटेड ऑन अ रेजोल्यूशन एट UN दैट इज बीइंग परसीव्ड प्रो इसराइल। इंडिया ने पहली बार ऐसा किसी रेजोल्यूशन पर वोट किया जो कि प्रो इसराइली हो, और इंडिया ने उसके लिए वोट किया और इसको ऑब्जर्वर स्टेटस नहीं देने दिया। दैट इज़ द थिंग विच इज इंपॉर्टेंट। एंड जो हमास है वो पैलेस्टीनियन इस्लामिक ग्रुप है जो कि टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी माना जाता है बहुत लोगों द्वारा, तो ये भी आपको याद रखना है। सेंटर रिड्यूसेस कंट्रीब्यूशन रेट ऑन फॉर ESI। अब ESI क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। ESI इज एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूँ। एम्प्लॉई स्टेट इंश्योरेंस कहलाता है ESI। ESI जो है वो मेडिकल बेनिफिट्स के लिए होता है, दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग, याद रखिएगा, फॉर वर्कर्स मेडिकल बेनिफिट्स। जो वर्कर्स को मेडिकल बेनिफिट मिलता है ना, वो ESI के अंतर्गत ही मिलता है, याद रखिएगा। एम्प्लॉई स्टेट इंश्योरेंस मेडिकल बेनिफिट्स के लिए होता है, दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग। इसका जो कंट्रीब्यूशन है वो पहले था 6.5%, वो घटा करके कर दिया गया है, दैट हैज रिड्यूस्ड टू 4%। ओके, 4% पे कर दिया गया है। अब देखो 6.5% कैसे था, पहले 6.5% था जिसमें एम्प्लॉईज, जो एम्प्लॉयर था, मतलब जो एम्प्लॉयर्स शेयर था वो था 4.75%, 4.75% था पहले। ओके, एम्प्लॉयर का शेयर, और जो एम्प्लॉई था, जो काम करता है, उसका शेयर था केवल 1.75%। इन दोनों को आप जोड़ेंगे तो आपको मिलेगा 6.5%। ओके, ये था अर्लियर। अब जो नया कंट्रीब्यूशन है वो है 4% का, तो 4% का जो शेयर है वो आएगा 3.25% एम्प्लॉयर से, मतलब कि एम्प्लॉयर का 4.75 से घटा के 3.25 कर दिया गया है, और जो एम्प्लॉई है उसका 1.75 से घटा के 0.75 कर दिया गया है। तो अब जो है मेडिकल जो बेनिफिट्स हैं वो थोड़ा कम मिलेंगे, इसका मतलब है। ओके, मेडिकल बेनिफिट्स के लिए कम पैसा रहेगा, जो कंट्रीब्यूशन है वो डिक्रीज हो गया, तो कम चीज़ें जुड़ेंगी, है ना। तो ये आपको याद रखना है कि इसका मूव, इसका अपोज बहुत सारे ट्रेड यूनियंस ने किया है,
ESI ज़रूर याद रखिएगा, एम्प्लॉई स्टेट इंश्योरेंस, और ये मेडिकल बेनिफिट्स के लिए होता है। कंट्रीब्यूशन मैंने आपको बता दिया, पहले 6.5% था, उसका ब्रेकअप कैसा था 4.75 और 1.75, और अब जो है वो 4% है, उसका ब्रेकअप है 3.25 और 0.75। तो दिस इज इंपॉर्टेंट, प्लीज़ मेक श्योर यू रिमेंबर दिस। स्कैनिंग द स्काई फॉर बर्ड्स, अब ये बेसिकली यहाँ पे DGCA है, यानी कि डायरेक्टर जनरल ऑफ सिविल एविएशन जो है। अब एक्चुअली क्या होता है, पायलट्स की एक अलग से लैंग्वेज होती है, पायलट्स की एक अलग लैंग्वेज होती है, जिसमें लगभग 300 शब्द ऐसे होते हैं जो उनकी वोकैब होती है, एविएशन वोकैबुलरी कहलाती है। देर आर सम जार्गन्स प्लेन इंग्लिश में होते हैं, एंड जैसे कि यहाँ पे कुछ टर्म्स दिए गए हैं, डेड हेड है, स्क्वाक है, पैन पैन है, कुछ ये टर्म्स हैं जो नॉर्मल लैंग्वेज में यूज नहीं होते हैं, उनका अलग मतलब होता है पायलट्स के लिए। उसका एग्जाम होता है जो कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन अथॉरिटी कंडक्ट करती है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन अथॉरिटी जो कि इंटरनेशनल अथॉरिटी है, जो कि रेगुलेटर की तरह काम करती है, एक तरीके से कह सकते हो आप, वो कंडक्ट कराते हैं। तो DGCA ने बोला है कि सारी एयरलाइंस को नवंबर तक अपने पायलट्स में ये होना चाहिए, क्लियर करना चाहिए एग्जाम, और ये जो लैंग्वेज है, जो स्पेशल लैंग्वेज है पायलट्स की 300 वर्ड्स की, इसको कंप्लीट, इसका टेस्ट होगा, इसका टफ टेस्ट होता है, उसको क्रॉस करने के बाद ही आपको प्रॉपर मतलब बोला जाता है कि आप उड़ा सकते हो प्लेन को, है ना। तो ये जो लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी स्किल है, इसको क्लियर करना ज़रूरी है, नवंबर 1 तक का टाइम मिला है, ताकि जो पायलट्स हैं वो सर्टिफाइड हो जाएं इस लैंग्वेज में। ओके, सो दैट इज़ द थिंग इंपॉर्टेंट। यहाँ पे कुछ टर्म्स जैसे रोजर का मतलब होता है अंडरस्टूड, अफर्म का मतलब होता है यस, अप्रोच का मतलब होता है कमिंग टू लैंड, ऐसे ही टर्मिनोलॉजीज का यूज़ किया जाता है। 2 टैंकर्स अटैक्ड इन गल्फ ऑफ ओमान, तो गल्फ ऑफ ओमान में 2 टैंकर्स को अटैक किया गया। अब देखो, अभी जो ये अटैक हुआ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किस लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि USA ने धड़ल्ले से बोल दिया कि ये ईरान ने किया है, पर मुझे नहीं लगता कि ईरान ने ऐसा कुछ किया होगा, क्योंकि ईरान को भी पता है कि अगर ऐसी कोई भी चीज़ होती तो उनके ऊपर नाम आता है ना, तो क्यों वो ऐसा करते, वैसे भी उनके पास सैंक्शंस लगा हुआ है, और USA ऐसा बिल्कुल करवा सकता है, क्योंकि उसकी चाल यही रहती है कि किसी तरीके से आप उसको, किसी कंट्री को टेररिस्ट घोषित कर दो, उसको डेंजर बता दो सोसाइटी के ऊपर, और फिर उसके ऊपर अटैक कर दो, है ना। ये इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, नाम याद रखिएगा, ईरान के ऊपर आने की संभावना है, गल्फ ऑफ ओमान में हुआ है, गल्फ ऑफ ओमान कनेक्ट करता है आपका अरेबियन सी को स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से, ओके, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से कनेक्ट करता है, एंड ये पर्शियन गल्फ के थ्रू रन करता है, गल्फ ऑफ ओमान इट कनेक्ट्स द अरेबियन सी विद द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, ओके। अब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ईरान और ओमान के बीच में लाई करती है, एंड इट लिंक्स द गल्फ इन द नॉर्थ विद द गल्फ ऑफ ओमान टू द साउथ एंड द अरेबियन सी बियॉन्ड, उसके बाद अरेबियन सी, गल्फ ऑफ ओमान, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, अरेबियन सी, ये लाइन में ही है ना, याद रखिएगा। इट्स जस्ट 33 किलोमीटर वाइड एट द नैरोएस्ट पॉइंट विद द शिपिंग लेन जस्ट 3 किलोमीटर वाइड इन द आइदर डायरेक्शन, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस याद रखिएगा ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज जो है ये ओमान और ईरान के बीच में, ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ऑलमोस्ट 1/5 ऑफ वर्ल्ड्स ऑयल पासेस थ्रू दिस स्ट्रेट, मतलब कि 20% जो ऑयल है वो यहीं स्ट्रेट से पास होता है। सऊदी अरेबिया, ईरान, UAE, कुवैत, इराक, दे आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपोर्टर्स ऑफ दिस रूट, इस रूट से सबसे इंपॉर्टेंट एक्सपोर्टर्स है सऊदी अरेबिया, ईरान, UAE, कुवैत, इराक, दे आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपोर्टर्स, एंड कतर इज द वर्ल्ड्स बिगेस्ट लिक्विफाइड नेचुरल गैस एक्सपोर्टर, कतर जो है वो वर्ल्ड का बिगेस्ट लिक्विफाइड नेचुरल गैस LNG लिक्विफाइड नेचुरल गैस का एक्सपोर्टर है। तो ये भी आपको एक फैक्ट मिल गया अलग से कि कतर इज द वर्ल्ड्स बिगेस्ट लिक्विफाइड नेचुरल गैस एक्सपोर्टर, और ये अपना जो सारा LNG है वो इसी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से ही भेजता है, तो इसलिए भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज काफी इंपॉर्टेंट है, अटैक यहीं पर हुआ है, याद रखेगा। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट न्यूज आइटम, आगे तरफ मूव करते हैं। टर्की रिजेक्ट्स US अल्टीमेटम ऑन मिसाइल डील, अब वही S-400 जो मिसाइल्स हैं रशिया की, जिनके साथ इंडिया भी डील करना चाहता है, और ये भी डर है कि इंडिया के लिए भी ये मना किया जाएगा। USA ने मना किया था टर्की को कि आप ये डील नहीं करेंगे, लेकिन टर्की ने रिजेक्ट कर दिया, उन्होंने कहा नो वन गिव्स अल्टीमेटम टू टर्की, टर्की ने बोला है कि कोई अल्टीमेटम टर्की को नहीं देता है, और दैट इज़ द इंपॉर्टेंट थिंग, एंड दे हैव रिजेक्टेड दिस अल्टीमेटम कि हम भैया ये डील करेंगे ही करेंगे, एंड दैट इज़ अ गुड स्टैंड, क्योंकि सॉवरेन नेशन है तो आपको अपना स्टैंड लेना पड़ेगा। अडानी गेट्स फाइनल नॉड ऑन माइनिंग प्रोजेक्ट, अब ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये माइनिंग का नाम भी इंपॉर्टेंट है, और ये कहाँ हो रहा है ये इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा कारमाइकल कोल माइन, अगर आपसे कोई पूछता है कल को कि कारमाइकल कोल माइन कौन सी कंट्री में है, बिल्कुल याद से बता दीजिएगा कि वो ऑस्ट्रेलिया में है, दिस ऑस्ट्रेलियन माइन नेम्ड एज कारमाइकल कोल माइन, जिसका प्रोजेक्ट मिला था अडानी को, लेकिन फाइनल नॉड नहीं मिली थी अभी तक, अब वो फाइनल नॉड में मिल गई है, अडानी विल बी स्टार्टिंग द माइनिंग प्रोजेक्ट देयर, याद रखिएगा कारमाइकल कोल माइनिंग प्रोजेक्ट है जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, क्वींसलैंड स्टेट अथॉरिटीज इसको अप्रूव किया, उन्होंने फाइनली कारमाइकल कोल माइन, अगर आपको पूछे कोई कहां पर है तो ऑस्ट्रेलिया, याद रखिएगा कारमाइकल कोल माइन ऑस्ट्रेलिया, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज मेक श्योर यू रिमेंबर दिस।
TRAI asked to revisit spectrum auctions recommendation. अब TRAI को बोला है DCC ने, DCC का मतलब है Digital Communication Commission. Digital Communication Commission जो है वो highest decision making body है Department of Telecom की. याद रखेगा, Digital Communication Commission is the highest decision making body of Department of Telecom. कल को अगर आपसे कोई पूछता है कि highest decision making body of Department of Telecom कौन सी है, तो आप बताएंगे Digital Communication Commission. उसने ये कहा है कि आप auctions जो होने वाले हैं 5G के लिए उसको अच्छे से देखो और ये मेक श्योर करो कि जो 5G है उसका रोल आउट केवल स्मार्ट कार्स स्मार्ट सिटीज़ में ना हो, उसका रोल आउट ऐसे गांवों में भी हो पाए जो रूरल हेल्थ, जहां रूरल एजुकेशन की ज़रूरत है. दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट सजेशन एक्चुअली, क्योंकि 5G पहले ऐसे नहीं आना चाहिए कि पहले केवल मेगा सिटीज़ में आएगा, दिल्ली मुंबई यहां आएगा और गांवों में लोकल जगहों पे नहीं आएगा. तो यही चीज़ चाहते हैं वो, एंड दे वांट दैट कि प्राइजेस भी कंट्रोल्ड रहें, दे वांट दैट कि हर जगह ये अवेलेबल भी रहे, एंड दे वांट दैट कि एडिक्वेट कॉम्पिटिशन में मेंटेन रहे. ये तीन चीज़ें वो चाहते हैं, प्राइजेस, एडिक्वेट कॉम्पिटिशन एंड उसकी अवेलेबिलिटी हर जगह होनी चाहिए. दैट इज़ द थिंग बेसिकली, है ना. एंड डीसीसी याद रखेगा क्या है, डीसीसी का मैंने आपको बताया कि डिजिटल कम्युनिकेशन कमीशन, दिस इज द हाइएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम. दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज मेक श्योर रिमेंबर दिस. SEBI directs rating agencies to disclose the probability of default. अब SEBI यानी कि सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया, याद रखेगा पहले 1988 में बनी थी, तब ये स्टैट्यूटरी नहीं थी, लेकिन 1992 में SEBI एक्ट आया, उसके बाद ये स्टैट्यूटरी पावर्स दे दी गई. याद रखेगा SEBI को 1992 में स्टैट्यूटरी पावर दी गई थी, 1988 में नहीं दी गई थी, याद रखेगा, है ना. अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज जो होती हैं उनको सेबी ने ये बोला है कि अब जब आप रेटिंग दोगे तो उसके साथ आप एक और चीज़ दोगे जिसको बोलेंगे पीडी, यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट, मतलब इस कंपनी की डिफॉल्ट करने की प्रोबेबिलिटी कितनी है. तो वो और ज़्यादा इन्वेस्टर फ्रेंडली एक मेजर है. तो पीडी यानी कि प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट आपको देने की जरूरत है. अब क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट भी डिस्क्लोज करेंगी. NCLT आया है, NCLT के बारे में आपको बता देता हूँ. NCLT stands for National Company Law Tribunal. अब बेसिकली Insolvency and Bankruptcy Court जब 2016 में आया तो Insolvency and Bankruptcy का जो काम था वो NCLT को ही दिया गया था, National Company Law Tribunal को ही दिया गया था. इट्स अ क्वासी जुडिशियल बॉडी, याद रखिएगा क्वासी जुडिशियल बॉडी है. सेक्शन 408 ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर है, सेक्शन 408 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013, 2013 के कंपनीज एक्ट का सेक्शन 408 अगर आप देखेंगे तो आपको NCLT के बारे में मिलेगा. इट्स अ क्वासी जुडिशियल बॉडी, याद रखेगा. इट हैज़ पावर टू पावर अंडर द कंपनीज एक्ट टू एडजुडिकेट ऑन द प्रोसीडिंग्स. एंड इसका रिकमेंडेशन दिया था जस्टिस इरादी कमेटी ने. अगर आपसे कोई पूछता है कि इसका स्टार्टिंग कैसे हुआ, तो जस्टिस इरादी कमेटी बनाई गई थी जिसने कि इंसॉल्वेंसी लॉज के ऊपर ये NCLT का सजेशन दिया था. तो जस्टिस इरादी कमेटी वॉज देयर एंड इट इज एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी अंडर द इंसॉल्वेंसी एंड बैंकरप्सी कोड, याद रखिएगा 2016 के अंतर्गत. एंड हैज 13 बेंचेस जिसकी प्राइमरी बेंच आपकी न्यू दिल्ली में है. ओके, तो NCLT के बारे में आपको मैंने कुछ चीज़ें बता दी, आई होप यू गॉट क्लैरिटी ऑन दिस एज वेल. और लेट्स मूव टू द फाइनल पेज, अंतिम पेज मूव करते हैं जहाँ पे न्यूज़ आइटम है. अरुणाचल प्रदेश में एशियाटिक गोल्डन कैट की 5 वेराइटीज़ मिली हैं. तो गोल्डन कैट्स का आप केवल गोल्डन कलर नहीं है, नाउ एशियाटिक गोल्डन कैट्स कैन बी एसोसिएटेड विथ 5 डिफरेंट कोट्स. ओके, ऐसा साइंटिस्ट का बोलना है. अरुणाचल प्रदेश में गोल्डन कैट के बारे में बताता हूँ. एशियाटिक गोल्डन कैट जो है बेसिकली उसको IUCN के अंतर्गत नियर थ्रेटेंड बोला गया. इट इज़ नियर थ्रेटेंड इन द IUCN स्टेटस, ये भी याद रखिएगा. IUCN की जो रेड डेटा लिस्ट आती है उसमें ये नियर थ्रेटेंड है. और ये 5 वेराइटीज़ अलग अलग 5-6 वेराइटीज़ देखो आपको दिख रही होंगी, तो ये वेराइटीज़ हैं जो कि दिख रही हैं, याद रखिएगा. नाउ लेट्स सी द आंसर्स फॉर द क्वेश्चन आज. ऑस्ट्रेलिया ग्रुप मैंने आपसे पूछा किसके लिए, तो याद रखिएगा दैट इज़ फॉर द केमिकल्स एंड बायोलॉजिकल वेपन्स. इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 1985 में, ऑस्ट्रेलिया ग्रुप का 1985 में एस्टैब्लिशमेंट हुआ था. और जब केमिकल यूज़ किए गए थे, वेपन्स यूज़ किए गए थे बाय इराक इन 1984, इराक ने 1984 में यूज़ किया और 1985 में ऑस्ट्रेलिया ग्रुप बनाया गया. तो स्टॉप द केमिकल एंड बायोलॉजिकल वेपन्स, सो आंसर विल बी सी. दूसरा क्वेश्चन था कि बर्न कन्वेंशन किससे एसोसिएटेड है, याद रखिएगा इट इज़ फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स. ये प्रोटेक्शन ऑफ लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क्स के लिए था. 1886 में ये आया था, याद रखिएगा 1886 में ये आया था. कल्प सूत्र किसने लिखी है, थर्ड क्वेश्चन पूछा था मैंने. कल्प सूत्र लिखी है भद्रबाहु ने. एक्चुअली कल्प सूत्र इज ऑन बायोग्राफी ऑफ जैन तीर्थंकराज, तो जैन तीर्थंकराज की बायोग्राफी है कल्प सूत्र, भद्रबाहु ने लिखी थी. एंड पार्श्वनाथ और महावीर का स्पेशल उसमें है. So that is it for the day. I hope you got clarity. Thank you and have a nice day.